वेलकम बैक टू माय चैनल टेक्निकल आफाक। तो गाइज़ आज मैं आपको बताने वाला हूँ काइन मास्टर से आप अपना इको साउंड आप कैसे बना सकते हैं। अभी तक काइन मास्टर ने ऐसा फीचर्स लॉन्च नहीं किया है जिससे इको साउंड क्रिएट हो सके। सो गाइज़ एक इजी वे है, एक आसान तरीका है जिसे आप इको साउंड बना सकते हैं। जैसे कि ये जो फर्स्ट वीडियो है ये मैंने ऑलरेडी, ये लिरिक्स हैं तो इसको मैंने अपने लैंग्वेज में मैं इस पे बोला हूँ। आई थिंक आप जैसे आप सुन लीजिए। मेरा इश्क ऐसा है, उसी से लड़ते हैं, उसी से झगड़ते हैं। तो मैंने ये डब किया है। तो गाइज़ इसको अब करना क्या है, इको बनाने के लिए सबसे पहले आपको, आप जो रिकॉर्डिंग की है उस पर क्लिक करना है। उसके बाद थ्री डॉट पे आना है, उसको डुप्लीकेट कर देना है। और जो सेकंड वाला पार्ट है, जो इसका डुप्लीकेट पार्ट है, उसको आप कुछ इतना गैप कर देंगे, इतने रख लेंगे अपना। तो इसके हिसाब से आप इसको प्ले करके देखिए। मेरा इश्क ऐसा है, उसी से लड़ते हैं, उसी से झगड़ते हैं, और नाराज होकर उसी। सो गाइज़ अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक करें। सो गाइज़ ये एक आसान तरीका है अपना एक वीडियो बनाने का। एक इको अभी काइन मास्टर ने लॉन्च नहीं किया है, तो ये एक बेटर तरीका है, आप इसको ट्राई कर सकते हैं। सो गाइज़ थैंक्स फॉर वॉचिंग।